दोस्तों, इस मंदिर से आती रहस्यमय आवाज है जहाँ लोगों को रात में जाना सख्त मना है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। बिहार के बक्सर में स्थित राज राजेश्वरी मंदिर की मूर्तियाँ आपस में ही बातें करती है। अब आप चाहे इसे अंधविश्वास मानो या देवी माँ का चमत्कार, लेकिन यह बात बिल्कुल सही है। भक्तों का कहना है कि इस मंदिर में प्रवेश करते ही उन्हें किसी के होने का आभास होने लगता है। ऐसा लगता है मानो स्वयं देवी माँ हो। यह मंदिर तंत्र मंत्र साधना के लिए जाना जाता है और यहाँ साधना करने वाले सभी भक्तों की मनोकामना पूर्ण जरूर होती है। सबसे चौंकाने वाली बात तो ये है कि इस मंदिर में राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी समेत 10 और मूर्तियाँ हैं और कई लोग ये दावा करते हैं कि जब वे रात के समय मंदिर के रास्ते से गुजरते हैं तो उन्हें स्पष्ट आवाजें सुनाई देती है, मानो सभी देवी देवता आपस में ही बात कर रहे हैं। यहाँ वैज्ञानिकों ने भी काफी रिसर्च किया, लेकिन उन्होंने भी यह मान लिया कि यहाँ कुछ न कुछ तो अजीब है।